नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। और बहुत दिनों के बाद मैं वीडियो लाया था, फिर मैं आज लाया हूँ तोतापरी बकरी। देख सकते हैं तो इसका एक सिंघा है। हाइट ऑफ फ्रेम बहुत ही खूबसूरत है और भी खूबसूरत हो लाइक जाएगा कर ये। दीजिएगा, डाल देख सकते हैं बकरी की क्वालिटी बहुत ही शानदार है। हाइट और लेंथ भी बहुत अच्छे हैं। धन्यवाद दोस्तों।